तो उतर जाइएगा। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? आशा करते हो अच्छे होंगे और मस्त होंगे। मैं भी ठीक हूँ और अच्छा हूँ। और आज जा रहा हूँ दरभंगा, क्योंकि मम्मी का दवाई हो गया है ख़त्म और दवाई लेने जा रहा हूँ। मम्मी भी जा रहा है, साथ में चंदन है और मम्मी आएगा सिजोल से। मैं हूँ गंगापुर में और इधर ही से जाएंगे। तो चलिए चलते हैं। और ये देखो, गेंदा का फूल का पेड़ अभी पूरा हुआ नहीं है। शंकर जी, महादेव, तुलसी माँ। चलिए तो गाइस, अभी मैं और चंदन जा रहा हूँ ऑटो के लेल। ऑटो उधर मिलेगा ना रोड पे, उधर इस रोड पे। तो अभी जाएंगे उधर से ऑटो पकड़ के पंडौल, पंडौल से बस पकड़ के दरभंगा। और आज बहुत कड़क धूप निकल गया है, जो आप देख सकते हैं। खेतों में भी धूप बहुत कड़क है। तो चलिए चलते हैं। इसी पेड़ के पास वेट करेंगे ऑटो का। इधर से आएगा ऑटो, कोई ऑटो मिल जाए बस, तब तक इधर बैठ के वेट करेंगे। ऐसे एक ऑटो आ रहा है, दो ऑटो आ रहा है इधर से। अभी रुको तो ऑटो तो आ गया, इसी ऑटो में बैठेंगे। तो अभी जा रहे हैं पंडौल। और चंदन पंडौल आ गया हूँ और इसको लग गया है भूख। अभी खाएगा बर्गर। बर्गर का दुकान ये रहा, बर्गर बना हुआ है। तो इसको बर्गर खाना है, भूख लग गया है। चलिए तो गाइज, ये जो बस आ रहा है ना, इसी में मम्मी आ रहा है और हम दोनों इधर वेट कर रहे हैं। और मम्मी आ गया बस इसमें, इसी बस में जाएंगे। तो यही बस है, बस आ गया गाइज। चलो तो अभी हम लोग बस में चढ़ेंगे। चलो चलो तो गाइस, बस में चढ़ गया, रखता हूँ। तो हम दोनों अभी बस में बैठ चुके हैं, अब जा रहे हैं। बस चालू हो गया है, जो आप देख सकते हैं। और मम्मी उधर बैठा है और बस में टीवी चल रहा है। तो चलिए चलते हैं। Hold on, just let us escape and fly away tonight. दरभंगा आ गया तो दिल्ली मोड़ में रोकना चाहिए ना, इतना दूर क्या गया। तो अभी मम्मी भी आ रहे हैं, अभी जाएंगे। आ रहे हैं, अभी दवाई लेंगे मम्मी का और साथ में ये भी। Over the edge, feel like I'm floating through the air. तो गाइस, अभी हम दोनों जा रहे हैं बाग मोड़। उधर से टेम्पू पकड़ेंगे, उधर है। और अभी रुकेंगे तो उतर जाइएगा। बाग मोड़ कितने भाड़ा लेते हैं? बाग मोड़ कितने भाड़ा है? 20 रुपया आदमी। 20 रुपये बाग मोड़ के भाड़ा। अभी हम लोग टेम्पू में बैठ गया। मेरे साथ में चंदन है। अभी ये टेम्पू वाला भैया खोलेगा। क्या बोला तूने? गाइस, जितना तेज हवा है ना, सिर्फ गर्दा गर्दा ही उड़ता है रोड पे। और रोड पूरा अभी खाली चल रहा है। तो गाइस, फाइनली बाग मोड़ पहुंच गया और इधर उतर रहा हूँ। हम लोग बाग मोड़ में उतर गया हूँ। अभी डॉक्टर के पास जाएंगे। अभी टेम्पू बहुत जाम चल रहा है। तो ये डॉक्टर का जो हॉस्पिटल है यही है और इसी में जाएंगे, दवाई लेंगे। अभी इधर ही मम्मी का दवाई लेने आया हूँ। और ये कुछ इस प्रकार का रूम है। तो गाइस, फाइनली दवाई ले लिया और अभी मैं और चंदन जा रहे हैं। धूप इतना है कि टोपी पे हाथ देता हूँ तो इतना गर्म होता है कि क्या बताए। बहुत सारा धूप है। और ये इधर से हम 1 किलोमीटर पाँव पैदल जाएंगे, वहाँ से फिर टेम्पो लेके हम लोग घर जाएंगे। फिर तो अभी टेम्पो लेने जा रहा हूँ और धूप इतना है कि मेरे को आँख भी दिखा नहीं जा रहा है। देख लो कितना सारा धूप है। और यही रोड पे कहीं मिल जाएगा। इस भैया के ऑटो में बैठ के अभी जा रहे हैं दिल्ली मोड़। उधर से बस पकड़ के फिर जाएंगे।
इतना पूरा जाम लगा हुआ है ना दरभंगा में, देखो उधर से इधर तक पूरा जाम ही जाम है। और गर्मी में तो और परेशान हो जाते हैं यार, इतना जाम है। फिर से दरभंगा बस स्टैंड आ गया। तो मधुबनी के आने का ये बस है। अब बस में एंट्री कर दिया। वाह, लग्जरी सीट लग रहा है। मम्मी उतर रहा है, पंडोली में आ गया। अब बस जा रहे हैं, बाय बाय बस। तो बस चला गया। अभी हम लोग जाएंगे, थोड़ा काम है पंडोल में, वो काम करके चला जाएंगे। चलो फाइनली पंडोल आ गया। अभी मम्मी लोग को मधुबनी की गाड़ी पकड़ा दिया और मैं दोनों जा रहे हैं गंगापुर। और इसी रूट से जाएंगे, ऑटो पकड़ेंगे, चला जाएंगे। मम्मी लोग चला गया है तो चलते हैं। यार गली है गाइस, देख लो पंडोल बाज़ार में ऐसा भी गली होता है। पूरा खाली लग रहा है, एक दो बंदा लग रहा है और साथ में हम दो बंदे चल रहे हैं, तो 4 हो गया टोटल। और अभी जाएंगे। अभी हम आए हैं थोड़ा दाढ़ी सेटिंग कराने के लिए, और चंदन भी आया है क्योंकि थोड़ा बड़ा हो गया है। सेटिंग बस करेंगे, बाल तो कटाया ही है, तो लगूंगा क्यूट बॉय। ओ भैया उठ जाइए, थोड़ा दाढ़ी वाड़ी बनाना है। तो गाइस आज मेरा थोबड़ा चेंज होने वाला है। ये जो बड़ा दिख रहे हो ये छोटा हो जाएगा। और थोड़ा इसका भी करा देता हूँ, थोड़ा मेकअप बगलूंगा कर दो। तो गाइस अभी सैलून से दाढ़ी वाड़ी बना के आ गया और अभी दोनों जाएंगे। पहले कल ढूंढ रहा हूँ कहीं कल मिल जाए, थोड़ा फेस वॉश करूँगा। इधर एक कल है वो ख़राब ही है। और अभी हम दोनों जाएंगे। दाढ़ी बनाने के बाद इस तरह के पूरा दिखता है। और ये अभी आ गया कुछ खाने के लिए, भुजा। तो गाइस फाइनली टेम्पू में बैठ गया। अभी जा रहा हूँ गंगापुर। दरभंगा भी घूर लिया, पंडोल भी घूर लिया और चंदन भी जा रहे साथ में। तो गाइस फाइनली बाबा पोखर पे उतर गया हूँ और चंदन को भूख लग गई, खाना खा रहा है और ऑटो चला गया। ये ऑटो इधर ही था। अभी हम लोग जाएंगे घर पे, थोड़ा रेस्ट कर लेते। धूप इतना है ना गाइस, देखो कितना धूप है। अभी हम लोग इधर से जाएंगे, सुई करके चला जाएंगे घर पे। तो चलिए। तो फाइनली गाइस हम लोग घर आ चुके हैं और घर आने का रास्ता यही है हम लोगों का। तो काफ़ी नज़दीक हुआ था इसलिए हम लोग इधर से आ रहे हैं, नहीं तो घूम के आना पड़ता हम लोगों का। तो जाके घर पे जाके पैरा धो के, भूख भी लग चुका है और काफ़ी धूप था, तो पैरा धो के हम लोग खाना खाएंगे और ब्लॉग को यहीं पे एंड करेंगे। सो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो और भाई का चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। तो ये रहा बट्टू, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।